क्या आप भी दोस्तों अपने ओप्पो या रियलमी के स्मार्टफोन में लो वॉल्यूम जो प्रॉब्लम होती है, लो साउंड प्रॉब्लम को आप फिक्स करना चाहते हैं? क्या आप भी जानना चाहते हैं हाउ टू फिक्स साउंड लो प्रॉब्लम इन रियलमी या फिर ओप्पो? ठीक है, इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका जो भी रियलमी का स्मार्ट है ना, पोको का है ओप्पो का है, और उसमें आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, वॉल्यूम लो की प्रॉब्लम आ रही है, तो उसे आप कैसे ठीक करेंगे, चाहे आपका ओल्ड स्मार्टफोन क्यों ना हो। ठीक है, तो इस वीडियो को अभी से लाइक से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में चला जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। देखो, सबसे पहले आपको एक काम करना होगा। आपको अपनी सेटिंग में जाके, सबसे पहले एडिशनल सेटिंग में जाके, और यहाँ पे आपको मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक करके नीचे की तरफ आपको ऑप्शन मिलेगा एरेज ऑल डाटा फैक्ट्री रीसेट, इस पर क्लिक करके इस तरीके से यहाँ पे अपनी मोबाइल की जो सिस्टम सेटिंग होती है उसे आप इस तरीके से रीसेट कर लीजिए। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे कर लिया, इस तरीके से कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से आप बैक जाएंगे। ठीक है, यहाँ से मैं निकलता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्या करना है, आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग की तरफ फिर जाना है, और यहाँ पे आपको ढूंढना है साउंड एंड वाइब्रेशन। ये आप देख सकते हैं, ये तीनों जो सेटिंग होती है इन्हें आपको ऑन करना है। ठीक है, और एक चीज़ और होती है, वो आपको मैं बताऊंगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा है साउंड मोड, साउंड मोड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रिंग वाला आप सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ आप देखेंगे वॉल्यूम बटन फैक्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ रिंगटोन को सिलेक्ट कर लीजिए। और सबसे बड़ी कमी करते हैं आप डू नॉट डिस्टर्ब, ये आप बंद कर देते हैं, फिर आपको ये प्रॉब्लम आती होगी। ठीक है, इस तरीके से कर लेना होगा। जैसे मैंने कर लिया है, उसके बाद आप यहाँ से बैक जाएंगे। ठीक है, जैसे मैं बैक आ चुका हूँ। अब आपको ये भी चेक करना है आपके मोबाइल के अंदर कोई सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको लिखना है सॉफ्टवेयर अपडेट। तो सॉफ्टवेयर अपडेट भी चेक कर लीजिए, कभी कभी थोड़ा सॉफ्टवेयर अपडेट का भी इशू होता है, इसलिए आपको यहाँ पे इस तरीके से लिखना है। और यहाँ पे आपको देखना कोई वर्जन तो नहीं आपके पास आया अपडेट हो गए, तो वो आप अपडेट कर लीजिए। ठीक है, अगर फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए मैं बताना चाहूँगा, आपको एक ही काम करना है। आपका यहाँ जो वॉल्यूम है इसे साफ़ कर लीजिए। ठीक है, और इसे आप इस तरीके से कर लीजिए, और इसमें डस्ट बड़ी हुई भी निकल जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे आप इस तरीके से करने के बाद आप एक एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं जो काफ़ी बूस्ट करती है आवाज़ को। तो वॉल्यूम बूस्टर उसका नेम है, इस पे आप इस तरीके से डालेंगे और इसे आप इंस्टॉल कर लीजिए, और बिल्कुल आसान है। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले इसे डाउनलोड करके आपको, जिससे आपको ये ना लगे कि मैं फेक वीडियो बना रहा हूँ। ज़्यादातर आप कमेंट करते हैं फेक वीडियो है, जबकि आप वीडियो को अच्छे से देखते नहीं हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं 3.62 MB की एप्लीकेशन है। तो इसे मैं सबसे पहले अपडेट कर लेता हूँ। ठीक है, अपडेट हो चुकी है। अपडेट होने के बाद आप इसे ओपन करेंगे। तो जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ, उसके बाद इसे आप इसका ओके करेंगे। ठीक है, मैं यहाँ से बैक जाऊँगा। ठीक है, और यहाँ पे मैं सर्च करूँगा वॉल्यूम बूस्टर, ये देखो रहा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे कि आप देखेंगे इसे आप फुल कर दीजिए। ठीक है, ये देख सकते हैं, और यहाँ पे आपको इस तरीके से मिलेगा। तो आप ये लोडिंग हो रहा है, लोडिंग इस तरीके से, और ये आपका इस तरीके से होगा, तो इसे आप फुल कर दीजिए। फुल करने के बाद आपको एक ही काम करना है, ये लोडिंग हो जाए। जैसे कि ये लोडिंग हो रहा है, ये लोडिंग हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी 60% जो वॉल्यूम है वो बूस्ट हो चुकी है। अब मैं अभी आपको सुनवाता हूँ कुछ भी। जैसे मैं इस तरीके से इस पर क्लिक करूँगा, अपने म्यूजिक पे कोई म्यूजिक आपको सुनवाता हूँ। जैसे आप देख रहे हैं कितनी अच्छी वॉल्यूम हो गई है। इसी तरीके से आप अपने मोबाइल की वॉल्यूम की आवाज़ को बूस्ट कर सकते हैं। जय हिंद।